बार बार बोलती हूँ, जो 18 वाले हैं ना, उनको पता नहीं है भाई स्ट्रगल क्या होता है। चाहे कितने खराब हालात हो, जब आपके कंधों पे उम्र के साथ साथ बोझ बढ़ता है ना, तो आप ज्यादा परेशान होने लगते हैं। उम्र बढ़ने पर खर्चे आपसे संभलते नहीं है अगर आप अच्छी जॉब में नहीं है। इसलिए मैं कहती हूँ क्लास में जो 18-19 के लड़के बातें करते रहते हैं ना कि बेटा पढ़ लो, जिंदगी की मार जो होती है ना बड़ी भयानक होती है। भगवान ना करे तुम लोगों को मार पड़े, लेकिन फिर भी अपने कंधों की मजबूती इतनी रखना कि जिंदगी में दिक्कत आए तो तुम उसको आसानी से आगे ले जाओ लाइफ को, वो दिक्कत तुम्हें भार ना दे।